दमे की बीमारी की 4 अलामात जिसमें खुश्क खांसी का होना, साँस का फूलना, सीने का जकड़ा हुआ महसूस होना जिसे चेस्ट टाइटनेस भी बोलते हैं, जब साँस लें तो उसके साथ सीटी की आवाज़ आना जिसे व्हीज़ बोलते हैं। ये सारी अलामात अस्थमा यानी दमे की बीमारी के अंदर होती हैं। बेसिकली ये ऐसी बीमारी है जिसमें साँस की जो छोटी नालियाँ हैं, उनके अंदर इन्फ्लेमेशन यानी सूजन हो जाती है। जब सूजन होती है तो उससे हवा का ट्रांसफ़र जो इफ़ेक्ट होता है, उसकी वजह से ये सारी अलामात आती हैं। अब अगर किसी को ये अलामात हो तो अपने करीबी डॉक्टर से मशवरा करें। इस बीमारी की तशख़ीस के लिए डॉक्टर का मुआयना, आपकी छाती का सुनना, आपकी हिस्ट्री अगर आपको ख़ानदान में किसी को ये बीमारी थी या कि कोई आपको एलर्जी यानी एटोपी की हिस्ट्री हो या अक्सर इसके लिए जो है साँस की नालियों का टेस्ट भी किया जा सकता है या कुछ ब्लड टेस्ट भी आपका डॉक्टर कर सकता है। अगर इसकी तशख़ीस हो जाए तो इसके लिए इन्हेलर इसका इलाज है जो बेसिकली आपके सिम्पटम्स को कंट्रोल करता है। 2 तरह के इन्हेलर होते हैं, एक वो जो कि आपकी अलामात को फ़ौरी तौर पे रिलीव करता है जिसे साल्ब्यूटामोल इन्हेलर की फ़ॉर्म में